Hello dear students, I hope you all are good and doing your work properly. So today we are going to do chapter 5 of literature, that is the poem Be Glad Your Nose Is on Your Face. Okay, so this poem is written by an American writer, John Prinsky, who has written near about 50 poetry collection for the children. And the poem that we are going to read today, this is also a funny poem. Okay, so what's in this poem? Kya bataya gaya poem mein, is poem mein? The poet is poem mein, poet ne bataya hai about the position of the nose. Okay, the nose ki position hai kahan par honi chahiye, uske bare mein bataya hai. So let's read from first stanza. Be glad your nose is on your face, not pasted on some other place. For if it were where it is not, you might dislike your nose a lot. तो उसमें क्या है, be glad. Glad means happy. Means हमें happy होना चाहिए, glad होना चाहिए. जो nose है that is on our face. Not pasted on other place. और किसी place पर नहीं है. For if it were where it is not, you might dislike a lot. It means कि जहाँ पर आपका nose है, अगर इस प्लेस पर ना होकर किसी और प्लेस पे होता, देन यू माइट डिसलाइक योर नोज अ लॉट. तो आप अपने नोज को क्या, डिसलाइक करते हैं. ओके, तो इसलिए जहाँ पे पोजीशन है आपके नोज की, वहीं पर ही ठीक है. सेकंड स्टैंजा, इमेजिन इफ योर प्रीशियस नोज वर सैंडविच्ड इन बिटवीन योर टोज, दैट क्लियरली वुड नॉट बी अ ट्रेट, फॉर यू वुड बी फोर्स्ड टू स्मेल योर फीट. तो इसमें क्या है, सेकेंड स्टैंजा में क्या बताया पॉइंट ने, इमेजिन योर प्रीशियस नोज. इमेजिन करो अगर आपका नोज है, इफ इट सैंडविच इन बिटवीन योर टॉस लाइक दिस. ओके, दीज आर टॉस. ओके, इन फर्स्ट एंड सेकेंड टॉस के बिटवीन में यू कैन सी योर नोज. ओके, मीन्स अगर आपका जो नोज है, इफ इट इज इट्स बिटवीन योर टॉस, देन क्या होता है, दैट क्लियरली वुड नॉट बी ट्रीट. तो भी आपको अच्छा ना लगता, अच्छा लगता आपको नॉट. एंड फॉर यू वुड बी फोर्स टू स्मेल योर फीट, तो आपको फोर्सफुली अपने स्मेल को, अपने सॉरी फीट को स्मेल करना पड़ता. यू लाइक टू स्मेल योर फीट? नो, नेवर. ओके, इन थर्ड स्टैंजा, योर नोज वुड बी अ सोर्स ऑफ ड्रेड वर इट अटैच्ड अटॉप योर हेड, इट सून वुड ड्राइव यू टू डिसअपीयर forever tickle by your hair. See, top. कहाँ पे है nose की position, यहाँ पे on the top of your head. Okay, means अगर आपका nose है, if it is attached on the top of your head, it's also to be a source of dread. तो भी it's a fearful, अच्छा ना लगता, बहुत ही fearful दिखाई देता. It soon would drive you to disappear. तो अगर हमारा nose head के ऊपर होता तो क्या feel करता, feeling of, तो हम मीन्स वी जस्ट गो टू मैड. क्यों मैड हो जाते, क्योंकि जो हमारे हेयर थे बार बार जो हमारे नोज को क्या परेशान करते रहते. ओके, तंग करते रहते. इन नेक्स्ट स्टैंजा, विद इन योर ईयर योर नोज वुड बी एन एब्सोल्यूट कैटास्ट्रोफ, फॉर व्हेन यू वर ऑब्लाइज्ड टू स्नीज योर ब्रेन वुड रैटल फ्रॉम द ब्रीज. सी हियर, नोज कहाँ पे, इनसाइड योर ईयर. मीन्स अगर जो नोज होता, इफ इट्स इनसाइड योर ईयर, देन इट ऑल्सो नॉट बी गुड फॉर यू. तो भी आपको अच्छा ना लगता. व्हेन यू आर ऑब्लाइज्ड टू स्नीज, मीन्स जब भी आप स्नीज करते, ठीक है, तो जब भी आप स्नीज करते तो क्या होता, योर ब्रेन वुड रैटल फ्रॉम द स्नीज. जो आपका ब्रेन था, जो स्नीज के थ्रू जो एयर निकलते, उस एयर के साथ क्या होता, आपका ब्रेन है रैटल, मीन शेक करता रहता, मूवमेंट करता रहता, तो आपका ब्रेन है बार बार मूव करता. दैट इज ऑल्सो नॉट अ गुड प्लेस. ओके, इन लास्ट स्टैंजा, योर नोज इंस्टेड थ्रू थिक एंड थिन रिमेंस बिटवीन योर आईज एंड चिन, नॉट पेस्टेड ऑन सम अदर प्लेस, बी ग्लैड योर नोज इज ऑन योर फेस. तो लास्ट स्टैंजा में पोइम ने क्या बोला है, what you want to say, the whole thing is that the poet is saying that the
पोजीशन है जो नोज़ की, वहीं पे ही फेस पे ही ओके है, फेस पे ही ठीक है। कहाँ पे है? बिटवीन योर आईज एंड चिन। इट्स अ करेक्ट प्लेस फॉर द, इट्स अ राइट प्लेस फॉर द नोज, नॉट पेस्टेड ऑन सम अदर प्लेस। थैंक गॉड इट्स नॉट पेस्टेड ऑन अदर प्लेस, किसी और प्लेस पे नहीं इसको गॉड ने पेस्ट किया। सो बी ग्लैड योर नोज इज ऑन योर फेस, ओके। सो दिस इज योर पॉइंट, और मीन्स बेटा देखो, लिसन द पॉइंट, पॉइंट हियर वांट टू से दैट वी शुड बी ग्रेटफुल एंड थैंकफुल टू द गॉड फॉर व्हाट वी हैव। मीन्स हमारे पास जो भी है, जो भी गॉड ने दिया, इससे हमें क्या सेटिस्फाई होना चाहिए, ओके। एवरेज हमारे बॉडी पार्ट्स हैं, सबकी एक एक प्रॉपर पोजीशन है, हर एक को प्रॉपर प्लेस के ऊपर के पेस किया गया, दैट इज़ बाय द गॉड। सो वी शुड बी सेटिस्फाई, ओके, वी शुड बी ऑलवेज सेटिस्फाइड फ्रॉम द गिफ्ट्स ऑफ गॉड, ओके बेटा, बाय।